आज मैं क्या बनाऊँ। चलो एक घर ही बना लेते हैं। पहले इसको लेवल कर लेते हैं, उसके बाद अच्छे से पिटाई कर लेते हैं इसका। उसके बाद एक ईटा का दीवार ले लेते हैं, इधर एक बसाते हैं, इधर एक बसाते हैं और इधर एक और सामने एक। हो गया तैयार। फिर एक छत लगा लेते हैं। हो गया, अब तैयार है हमारा घर। फिर 4 लकड़ी के टुकड़े ले लेते हैं, इधर एक लगा लेते हैं, इधर एक, चारों तरफ 4 लगा लेते हैं और एक लकड़ी का छत लेके उसके ऊपर उठा देते हैं। हाँ, हो गया। ये हो गया मेरा गांव और बकरी रहने का घर। कहाँ गया मेरा बकरी? आ जाएंगे। उसके आगे पतीला इधर रख देते हैं। मेरा बकरी किधर गया? ये तो आ गया। जाओ अंदर जाओ बच्चे, खाना है आपको। तो ठीक है, घास खाते हैं आपको। पहले एक पतीला इधर रख देते हैं, कटे हुए घास पत्ती इधर दे देते हैं। अब खा लो जी भर के, खा लो। मेरा गाय इधर आ गया, पानी पीना है इसको। क्या करूँ, इधर पानी नहीं है। क्या करूँ क्या करूँ क्या करूँ? एक बूंद भी नहीं है पानी। क्या करूँ क्या करूँ? आइडिया, एक ट्यूबवेल लगा लेते हैं, जो है जादू का ट्यूबवेल। हाँ, ईट का एक, ये रहा जादू का ट्यूबवेल। देखते हैं क्या पानी निकलता है इसमें से आज। इधर तो ईटा लगेगा। हाँ, एक टाग बुला के ईटा लेने के लिए आ गया हम। और एक 2 3 7 8 9 10 11 12 13 हो गया। इतना में ही काम चला गया। ओके, ईटा इधर चला आया ट्यूबवेल के पास। तो आप लोग एक काम कीजिए, इस वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। हम क्या करते हैं, इस ईटे को एक एक करके वो ट्यूबवेल के सारे साइड को लगा देते हैं। और आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना। ओके, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 हो गया पूरा अच्छे से लगाना। और एक पाइप ले लेते हैं और ट्यूबवेल के अंदर घुसा देते हैं, क्योंकि यहाँ से पानी स्विमिंग पूल हो जाएगा। अब आएगा पानी यहाँ से। आपको पहले से ही बोला ये जादू का ट्यूबवेल है, इसीलिए देखिए इसका रंग थोड़ा नीला है, क्योंकि ये जादू का ट्यूबवेल से पानी निकल रहा है ना बच्चों? मेरे जादू ट्यूबवेल काम कर गया। और एक पतीला लेकर पानी भरता हूँ, क्योंकि इस पानी को मेरा जो गाय है वो पिएगा। 1 2 मेरा 2 गाय है, मेरा 2 गाय इसे पिएगा। तो चलिए गाय को पानी पिलाते हैं। मेरे 2 प्यासे हुए गाय इधर खड़ा है, तो इसको पानी पिलाते हैं। पी लो, पी लो।